माँ क्यों रो रही हो, क्या हुआ? बेटा हमारे पास वैक्यूम क्लीनर नहीं है रे, झुक के झाड़ू लगा लगा के कमर दुख गया रे। मैं अपनी माँ से बहुत प्यार करता हूँ रे। मैं माँ के आंखों में आंसू नहीं देख सकता रे। अगर आप भी अपनी माँ से सच्चा प्यार करते हो तो लाइक सब्सक्राइब करो और कमेंट करो। आई लव यू मॉम। यहाँ क्या अपनी कब्र खुदवाने आया है? नहीं, तुम दोनों की बजाने आया हूँ। लागे माफियास कते जेल कते बेल लागे माफियास बड़े बजे 12 फोर लागे माफियास। देख माँ, तेरे लिए वैक्यूम क्लीनर लेके आया। अब सब लाइक और सब्सक्राइब करेंगे।